सो अभी हमको मतलब मेरा जो छोटी मंगेतर है उनका ब्लाट ख़त्म हो चुका है। ब्लाट बोले तो भाई मोबिल ख़त्म हो चुका है। ब्लॉग में थोड़ी बहुत नखरेबाजी तो चलती रहती है, हर कोई करते हैं, हम क्यों ना करें। सो अभी हम जा रहे हैं दिल्ली की तरफ, मतलब दिल्ली की तरफ, दिल्ली नहीं है भाई, दिल्ली रोड है, तो दिल्ली की तरफ जा रहा है। ये एक होंडा का शोरूम है, मेरा दोस्त का है ये भाई। इसके ऊपर कैमरा दिखाओ सही को। सो मोबाइल की दुकान आगे है ना। हाँ हाँ। सो मालूम नहीं कहाँ पे है मोबाइल की दुकान। अभी तकरीबन टाइम हो चुका है 8 बजे, रात को 8 बजे, मतलब हमारे लिए ये सुबह है। कहाँ पे मोबाइल का दुकान? आगे आगे एक सिग्नल दिख रहा है हमें। रोड काफ़ी अच्छी है। सो वी आर हेयर फॉर द शॉप ऑफ ब्लैड। ब्लैड बोले तो मेरी मंगेतर की मोबिल की दुकान पे हम आ चुके हैं। भाई एक मोबिल दिखाना स्कूटी का, मैस्ट्रो का। मैस्ट्रो का एक मोबिल। मैस्ट्रो। हाँ मैस्ट्रो का। कौन सा वाला अच्छा होगा? गोल्फ, मोटोल? वो 112 টাকা। चलो बैलेंस पूरा मोबिल ही मोबिल, मतलब ये ब्लैट का दुकान है मेरी मंगेतर की। मैस्ट्रो का मैस्ट्रो 800। 800 कितना कितना ये? हाँ गेले तो 270 रुपया। 270 रुपया, ठीक है। ये अच्छा है ना सबसे? कैस्ट्रोल से भी अच्छा है ना? कैस्ट्रोल से भी अच्छा है। ओके थैंक यू भाई। कैस्ट्रोल तो बेंट के लिए चलता है। हाँ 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 कैस्ट्रोल दो। हाँ ये विंटर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा ना? फुल गारंटी। मतलब विंटर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा स्टार्ट में? नहीं नहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं। ठीक है। 200 270। 270 क्या मेरा कॉल। सो अभी मोबिल मिल चुका है। ओ सॉरी, मैंने अपना कैमरा लाना भूल गया, मोबाइल पे ब्लॉक करना पड़ा है क्योंकि जुगाड़ नहीं है सामने। सो क्या करें, करना ज़रूरी है, तो ज़रूरी है कुछ कर दे। सो हम अभी जा रहे हैं वन वे से। हालांकि वन वे से जाना गलत बात है, कानूनी तौर पे पूरा ऑफेंस है ये, लेकिन इस रास्ते से हम इसीलिए जा रहा है, ये हमारा एरिया है, बोले तो अपना एरिया भाई। सो जाइयो जो भी है, आपको वन वे से कभी नहीं जाना, यहाँ बहुत खतरा हो सकता है, बहुत रिस्क हो सकता है। देखिए कैसे गाड़ी आ रहा है दोनों तरफ से, और हम यहाँ मिडिल से जा रहे हैं और एक हाथ से ड्राइविंग कर रहे हैं। हम ये भी कहेंगे एक हाथ से ड्राइविंग मत करो, और जो ब्लॉक करते हैं उनके लिए मेरा एक योजना है, ब्लॉक करते वक्त बाइक को अपनी ध्यान से चलाओ, क्योंकि ज़िंदगी एक ब्लॉक अपनी ज़िंदगी में बहुत आएगा। वो देखो आगे एक गाड़ी खड़े हैं, इंडिकेटर चालू है। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना सी। मेरी मंगेतर में अभी प्लाट डालना है, फिर हम मिलते हैं। ओके।